अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है सब ठीक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। अच्छा, आज हम लोग लेके आए हैं ये ड्रायर। इसका ड्रायर जो है इसका बुश ख़राब हो गया है, जिसको वाटर सील भी बोलते हैं। अभी इसको खोलने जा रहे हैं, खोलेंगे और देखेंगे। अगर तो वो साफ़ होने वाला होगा तो उसको साफ़ करके अच्छे से दोबारा से ऑयल लगाएंगे ताकि वो आवाज़ छोड़ दे। बहुत ज़्यादा आवाज़ देता है, जिसके लिए सबसे पहले हमने इसको निकाल दिया यहाँ से ताकि ऊपर से ये आसानी से खुल सके। फिर चारों तरफ से इसके नट खोल लिए। नट खोलने के बाद अभी इसको बाहर निकालेंगे। ये ड्रायर है इसका, इसके नीचे एक ही नट है जिसको मैंने खोल दिया है और अभी इसको बाहर निकालेंगे। बाहर निकालने के बाद चेक करेंगे कि इसको क्या मसला है। बहुत ज़्यादा आवाज़ दे रहा है। इसको ऐसे ऊपर उठा लिया है और ये ऐसे बाहर आ जाएगा बहुत आसानी से। ये शाफ्ट पे जंग लगा हुआ है इसके। इसको क्लीन करेंगे और इसका बुश चेंज करेंगे। अगर तो चेंज करने वाला होगा तो ये इसकी वाटर सील है, इसको चेंज करेंगे, वरना क्लीन करके दोबारा से इसको चालू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अभी हमने इसको क्लीन किया है, जो कि थोड़ा सा जंग आलूद हुआ था, और साथ में हमने इसका जो बुश है उसको क्लीन किया है, क्योंकि न्यू है ये ड्रायर और ड्राई होने की वजह से, बुश ड्राई होने की वजह से आवाज़ दे रहा था। क्लीन करने के बाद ऑयल दिया है और ऑयल देने के बाद अभी इसको दोबारा से फिट करने जा रहे हैं हम लोग। अभी इसको ऐसे फिट कर लिया है प्रॉपर, और अभी इसको हम लोग नीचे से इसका पहले नट लगाएंगे, उसके बाद चेक करेंगे। ओके, अभी हमने इसको फिट कर लिया है। यहाँ पे इसका एक ही सिंगल नट है, नीचे वाला जो है वो इसके दूसरी मोटर के साथ है अटैच किया हुआ। एक ही खोलना पड़ता है, ये ऊपर वाला खोल लिया है। अब हम इसको दोबारा से फिट करेंगे, नट लगाएंगे इसका। कोशिश करनी है कि वो उसकी पोजीशन ख़राब नहीं हो, उसकी चूड़ी ख़राब नहीं हो। हाथ से पहले सही से उसको बिठा लें। अभी इसको फुल टाइट करना है, इतना ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना कि नट फ्री हो जाए उसका। अभी इसको स्विच लगाएंगे और चेक करेंगे। अच्छा, अभी हमने इसको पूरा प्रॉपर इसकी सीट बिठा ली है। अगर बिठाएंगे नहीं तो फिर ये चलेगा नहीं, क्योंकि इसके अंदर ऑटोमेटिक लगा रहता है जो ढक्कन उठाने पे ऑफ हो जाता है। अभी इसको चलाएंगे, चेक करेंगे। अभी ये साउंडलेस है, पहले बहुत ज़्यादा साउंड दे रहा था। बिल्कुल अभी सही अपनी
बिल्कुल सही चल रहा है अपनी ओरिजिनल आवाज़ पे। ये चल रहा है अभी ये क्लियर है, यहाँ पे सही है, चालू हो गया ये आप बहुत आसानी से खुद कर सकते हैं। और अपने घर पे इसको, अगर तो ये न्यू है और आवाज़ दे रहा है, सिर्फ सफाई उसकी करनी पड़ेगी थोड़ी सी। अगर बुश ख़राब नहीं है तो आप लोग बआसानी इसको घर पे सही कर सकते हैं। थैंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए। और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ वो सब्सक्राइब करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ।